मैं उस भीड़ से दूर रहता हूँ जहाँ लोग अपना होने का नाटक करते हैं, क्योंकि रिश्ते शब्दों से नहीं सच्चाई से महसूस होते हैं। भीड़ में बहुत लोग मिल जाते हैं पर अपने बहुत कम, और जहाँ प्यार दिखावा बन जाए वहाँ अकेलापन ही बेहतर लगता है। मैं अकेला रहना चुनता हूँ, पर झूठी मुस्कानों के बीच नहीं, क्योंकि शांति सच्चे लोगों के साथ होती है, नकली अपनों के बीच।